अपनी चाल के कलमों हैं ये, और बहुत ही नायाब और बहुत ही शानदार कलमों हैं ये। अच्छा, तो ये देखें आप, पुरानी चाल के कलमों है कबूतर, इनके कल्ले मगज, इनका कलर, वजूद, माशाल्लाह दिल खुश हो जाएगा देख के। और बड़े, ये देखें, अब आप बताएं इसकी। और इसके पर देखिए आप, ये देखें पर, और सबसे पहले इसका कलर देखें आप, और चौड़े चौड़े पर, और माशाल्लाह लाजवाब और बेहतरीन, ये इसका खुश हो जाएगा देख के। और बिल्कुल मजा आने वाले कबूतर हैं देख के, माशाल्लाह।